तो वैसा भी टैग आपने लगा के रखा है, हाँ। ये कैसे, क्या स्कीम है इसकी? ये भजनलाल सरकार ने जो बीमा योजना बना रखी है भाई, अगर बकरी है तो उसका अगर खत्म हो जाए तो किसानों को कुछ लाभ हो सके। कुछ लाभ हो सके, हाँ, कुछ तो मुआवजा मिल सके। हाँ, कुछ मुआवजा मिल सके। तो इसमें बकरी का तो 4,000 रुपए मिलता है, बकरी का 4,000 मिलता है। और गाय भैंस का होता है तो उसका मतलब 40,000 रुपए देती है। तो मैंने वो बीमा गाय भैंस का न करवा के इन बकरियों का कराया, 10 बकरियों का करवा दिया। एक किसान 10 बकरियों का? हाँ, एक किसान एक यूनिट, मतलब उसमें 10 बकरी यूनिट में मानी जाती है, 10 बकरी तक का करवा सकता है। दो बड़ी बड़ी बकरियां होती है उनका करा सकता है किसान? हाँ, नहीं, बकरी चाहे कोई, चाहे कि कैसी भी हो, 4,000 रुपए अगर हो गया, हाँ मिलते हैं। अगर कोई एक्सपायर हो गई बकरी किसी कारणवश तो किसान को मतलब कुछ ना कुछ मिलता है, इसलिए है। और मैं तो सोचता हूँ कि ये जो सरकारें हैं तो किसानों को कुछ ना कुछ सहायता करे तो किसान आगे बढ़ेगा, तभी बढ़ेगा। हाँ। किसान तो आगे। बहुत ही शानदार, सरकार की भी अच्छी पहल है। हाँ, अच्छी पहल की है सरकार ने। किसान को भी जागरूक रहना चाहिए इस मामले में, और किसान को जागरूक रहना चाहिए। जो सरकारी डॉक्टर होता है वही आके लगा जाता है। हाँ, वो आके इनका रजिस्ट्रेशन करता है, फिर वो जो इंश्योरेंस कंपनी वाले आते हैं वो इनको चेक करके ऑनलाइन कर देते हैं। फिर अगर कोई प्रॉब्लम हो गया तो डॉक्टर को बुलाओ, उसका पोस्टमार्टम करवाओ, उसके बाद में वेरिफिकेशन हो जाता है भाई हाँ इसकी किसान की बकरी मर चुकी है, तो उसके बाद में उनको पैसा मिल जाता है। इस बकरी के बारे में कुछ जानकारी दीजिए। ये पहले ब्याह में है, अभी 2 महीने की और लोडेड हो गई है। एक बार ब्याही हुई है, एक बार ब्याह की, और हाँ, और दूसरी बार 2 महीने की लोडेड बकरी है। कितनी उम्र हो गई इसकी लगभग? इस बकरी की भी मतलब उम्र 21-22 महीना मानो। 21-22 महीना जो मैंने पहले देखी थी उस के लगभग इसकी उम्र, उनके लगभग की बकरी है। क्या दूध होगा इसकी? वो हाइट और लेंथ बहुत शानदार है। हाँ, ये 1.5 से 2 लीटर का मतलब बकरियां है। 1.5 लीटर इसके पिछले ब्यात में 1.5 लीटर दूध था इसके। और क्या खिलाते हैं आप इन्हें ऐसा? जो ये मूंगपत्ती हो गया, गुआर का नीरा हो गया हमारे तो, और फिर जो बाट में समझो तो बाजरा वगैरह है, मक्का है। बाजरा मक्का को मिक्स करके आप खिलाते हैं? गेहूं, इनको मिक्स करके इनका बाट बना के दे देते हैं, या सूखा भी डालते हैं। एक बकरी को लगभग कितना खिलाते हैं? ये पर एवरेज 300 ग्राम का बहुत है बकरी को। 300 ग्राम में एक बकरी को? 300 से 400 ग्राम सूखा दान का, फिर वो दोनों टाइम के अंदर? हाँ, एक टाइम का मानो। एक टाइम खिला दे या दोनों टाइम खिला दे, किसान की सुविधा के अनुसार। चलिए, इसकी पिछली ब्याह में कितने बच्चे दिए थे? इसके पिछले माह में ये पहली बार ब्याही तो एक ही बच्ची लेके आई। देखो ये बच्ची ये है लेके, ये वाली बकरी लेके? हाँ, ये 5 महीने की बच्ची है। देखो शानदार, ये आगे जाके बच्ची बनेगी, बड़ी बकरी बनेगी। और कौन से कलर में है ये? कलर जैसे ये अजमेरा बकरी है, फुल अजमेरा है। देखो व्हाइट कान है, मूरा है, और इसको कलर हम बोलते हैं राता कलर बोलते हैं। राता कलर? हाँ, ये प्लेन कलर में आ गई, पर कलर का कोई महत्व नहीं है। जानवर में क्वालिटी है तो कलर मेरे हिसाब से जो भी है। राता कलर वाली बकरियां भी स्पॉटेड ला सकती है? हाँ, स्पॉटेड बच्चे देती है, और स्पॉटेड बकरी है ना वो राता भी दे देती है। इसमें कुछ % है कि वो कलर ये आता ही है। जी जी। हाँ, और ये वैसे तो ये शिरोही नस्ल का मेन कलर यही है, राता ही कलर। हाँ, वो तो ब्रीडिंग के हिसाब से। हाँ, फिर हाँ, ये स्पॉटेड वाला हो गया। अभी देखो 5 महीने की बच्ची है, पर हाइट लेंथ अभी माँ के बराबर जा रही है, बराबर जाने लग गई। अभी इसका बॉडी वेट लगभग 30 से 40 केजी तो होगा आराम से। अच्छी हाइट ले लेगी। अभी आप कितना वेट करेंगे इससे? अभी तो 5 महीने, 10 महीने बाद में कम से कम 10 महीने बाद में क्रॉस कराएंगे ना, तब पूरा ये जाके 10 महीने अगली सर्दियों के अंदर आप क्रॉस कराएंगे? हाँ, 1 साल सब मान के चलो। अभी बराबर इसको 1 साल का टाइम और मिलेगा तो ये फुल बकरी बनेगी। तो जब ये बच्चे देगी तब हम भाई साहब के पास आके बिल्कुल इसका बच्चे देवे के साथ इसका वीडियो बनाएंगे। क्या है कि कुछ बार बच्चे अच्छे होते हैं, जैसे ये बकरी अच्छी क्वालिटी की है, पर ये जल्दी टाइम में, कच्चे टाइम में क्रॉस हो गई ना, जल्दी क्रॉस हो जाती है ना, फिर वो उतना नहीं बन पाती है। तो वो एक बच्चा ही लेके आती है? नहीं, वो तो बच्चे तो लेके आ जाती है, पर वो हाइट और लंबाई और नहीं ले पाती, वो नहीं ले पाती है, वो कमजोर रहती है थोड़ा। बच्चे भी कम वेट के आते हैं। लगभग आप ही बकरियों के जो बच्चे आते हैं उनका वेट कितना होता है जन्म के समय? जन्म के समय 5 किलो से ऊपर ही मानो, 5 या 6 किलो। 5 से 6 किलो। जो बड़े खराब होते हैं। पिछली बार जो मेरे पास में भी ब्रीडर है, वो 8 किलो का टाइम मैंने जन्म पे ही है। ब्रीडर का 8 किलो का बच्चा था जन्म के टाइम। आपका ब्रीडर भी दिखाएंगे हम बहुत जल्दी।
जब आपके पास फार्म पे अवेलेबल होगा। चलिए भाई साहब की और भी बकरियां देखते हैं।